साथियों नमस्कार। आपका दोस्त, आपका मित्र, आपका हमसफ़र हनुमान यादव। साथियों आज आपके बीच में हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे प्रोडक्ट का जो बच्चे शुरुआत अब जाड़ा का मौसम था, जाड़ा से अब गर्मी का मौसम आ रहा है, इसमें काफ़ी खांसी जुकाम से परेशान हो रहे हैं। तो उनको कौन सा शुरुआत में दवा दिया जाए कि जिससे उनको रिजल्ट आए और सही हो, कम पैसे में उनको अच्छा रिस्पांस मिले। इसके विषय में आइए हम आपसे बात करते हैं उस प्रोडक्ट का। और इतना लाजवाब प्रोडक्ट है, इतना लाजवाब वो दवा है जिसके अगर शुरुआती तौर में चलाया जाए तो उसका नॉर्मली तरीके से वो सही हो सकते हैं। ठीक है, तो उस प्रोडक्ट का नाम अगर बात करें तो उस प्रोडक्ट का नाम है आपका सिनारेस्ट। सिनारेस्ट ए सिरप है। सिनारेस्ट सिरप में पैरास्टामॉल मिला होता है। ये क्या करता है कि सिनारेस्ट सिरप आपके बच्चों को अगर खांसी जुकाम और हल्का फीवर है तो फीवर में बहुत अच्छा काम करता है और बच्चे सही हो जाते हैं, क्योंकि ये शुरुआती खांसी जुकाम में अच्छा रिस्पांस देता है। और शुरुआती तौर में पैरास्टामॉल इसमें देखा जाए तो आपको 125 mg मिला है। और आज शुरुआती तौर में उनके खांसी जुकाम है तो उसमें बहुत अच्छा रिजल्ट है। अगर लग रहा है कि नहीं खांसी जुकाम लगातार बहुत ज़्यादा है तो उस दौर में आपको सिनारेस्ट के साथ एक आता है मोनोसेफ 100 mg, इसे चला सकते हैं। इसे चलाने से आपको मोनोसेफ और सिनारेस्ट दोनों को चलाने से रिस्पांस काफ़ी अच्छा मिलेगा। हाँ, ये होता है कि सर चलाएँ तो कितना, अगर आपका बच्चा 5 वर्ष से ज़्यादा है, अगर आपका बच्चा 5 वर्ष से ज़्यादा है तो आप 5 वर्ष से ज़्यादा बच्चा है तो आप उसको चला सकते हैं। नॉर्मली सिनारेस्ट चलाएंगे आप 5 ml सुबह शाम दोपहर तीनों चलेगा। विकोरिल सिरप जो 100 mg है आप उसको 4 ml चलाएंगे, 4 ml सुबह शाम चलाएंगे। नॉर्मली आप इतने प्रोडक्ट चला के अपने बच्चों को खांसी जुकाम बुखार सही कर सकते हैं। इसको आपको नॉर्मली 4 से 5 दिन चलाना होता है। 5 दिन के बाद आपको विकोरिल ख़त्म और सिनारेस्ट ख़त्म, सॉरी आपकी मोनोसेफ ख़त्म हो जाता है। मोनोसेफ ख़त्म होने के बाद 4 दिन और एक्स्ट्रा आप सिनारेस्ट को चला सकते हैं। इससे आपका जड़ तक खांसी जुकाम सही हो जाता है। तो ये दोस्त हमारे आज का वीडियो का सेशन रहा, खांसी जुकाम को कैसे सही किया जाए। नॉर्मल तरीके से मौसम चेंज हो रहा है तो उसको कैसे सही किया जाए, आपको लगे कि अच्छा है और रिस्पांस सही है और हम सही बताए हैं आपको, तो आप ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब और बेल ज़रूर दबा दीजिएगा। थैंक यू।